हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का अनुस किचन में। आज मैं यहाँ बनाने जा रही हूँ चना दाल की पूड़ी। ये बिहार की बहुत ही फेमस डिश है और बिहार में जब नई नवेली दुल्हन अपने ससुराल में प्रवेश करती है तो उसकी मुजुट्टी हमेशा चना दाल की पूड़ी और खीर के साथ करवाई जाती है, क्योंकि इसे बहुत ही शुभ माना जाता है। और आद्रा नक्षत्र की भी ये पारंपरिक डिश है। आद्रा नक्षत्र में भी इसे हमेशा खीर के साथ परोसा जाता है, क्योंकि आद्रा नक्षत्र में इसे खाना बहुत शुभ माना गया है। और यहाँ पे मैंने इसे आलू दम और गुड़ के खीर के साथ परोसा है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। पूड़ियाँ बनाने से पहले यहाँ पे हम डो तैयार करेंगे। यहाँ पे मैंने 1.5 कप आटा लिया है। इसमें थोड़ा सा कस्तूरी मेथी डाल दूँगी, आधी छोटी चम्मच कलौंजी डालूँगी, आधी छोटी चम्मच नमक का लूँगी। अब मैं इसे अच्छे से आटे में मिला दूँगी। मिलाने के बाद यहाँ पे मैंने 1 टेबलस्पून रिफ़ाइन ऑयल लिया है। दोबारा से इसे अच्छे से आटे में मिला दूँगी। ऑयल डालने से पूड़ियाँ जो है बहुत खास्ती बनती है। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आटे को गूँध लेंगे, इसका डो तैयार कर लेंगे। याद रहे कि आटा हमें बिल्कुल टाइट नहीं गूँधना है पूड़ी की तरह, क्योंकि हमें इसकी स्टफिंग भी करनी है। तो आटा थोड़ा ढीला गूँधें। तो देखिए, इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इस तरीके से गूँध लें। और जिस तरीके से जब गूंद जाए तो इसको हथेली और उंगली की सहायता से अच्छे से गूंद लें। इससे आटा जो है बिल्कुल स्मूथ रहता है और पूड़ियाँ भी बिल्कुल फुली फुली सी बनती हैं। तो ये देखिए, मैंने इस तरीके से आटे का डो तैयार कर लिया है। अब मैं इसमें आधा टेबलस्पून रिफ़ाइन ऑयल डाल के इसे मिला करके साइड में रख दूँगी। जब तक ये आटा तैयार हो रहा है हमारा, चलते हैं चना दाल के मसाले की तरफ। तो यहाँ पर मैंने कुकर रख दिया है और गैस को ऑन कर लिया है। अब कुकर गर्म होने के बाद इसमें मैंने 2 टेबलस्पून सरसों का तेल डाला है। इसे इस तरीके से मिला दूंगी। अब मैं इसमें आधी छोटी चम्मच जीरा डाल रही हूँ। जीरा डालने के बाद मैंने गैस का फ्लेम मीडियम कर दिया है और मैंने यहाँ पे 1 हरी मिर्च छोटी छोटी बारीक कटी हुई डाली है। अब मैं इसमें अदरक और लहसुन को मैंने यहाँ क्रश कर लिया है, इसे डालूँगी। यहाँ पे मैंने 3 से 4 लहसुन और 1 छोटी सी स्लाइस अदरक की ली है। यहाँ पे मैंने हल्दी पाउडर डाला है आधा छोटा चम्मच। अब मैं इसे अच्छे से मिला दूँगी। मिलाने के बाद यहाँ पे मैंने आधी छोटी चम्मच धनिया लिया है, 1/4 चम्मच जीरा पाउडर लिया है, 1/4 चम्मच काली मिर्च ली है पाउडर। अब इसे अच्छे से मिला दूँगी मैं तेल में। ये देखिए, इस तरीके से मैंने इसे मिला दिया है और गैस का फ्लेम लो कर दिया है। अब मैं इसमें दाल डालूँगी। यहाँ पर मैंने 3 से 4 घंटे के लिए चना दाल को भिगो के रख दिया था। अब ये देखिए, चना दाल अच्छे से फूल गया है। ये देखिए, अच्छे से फूल चुका है। अब मैं इसे कुकर में डाल दूंगी। कुकर में डालने के बाद मैं चना दाल को अच्छे से मसालों में मिला लूँगी। मसाले में मिलाने के बाद मैं थोड़ी देर के लिए इसे रख दूँगी, 1 मिनट के लिए। ये देखिए, मैंने 1 मिनट के लिए इसे इस तरीके से रख दिया है। अब इसमें मैं नमक डालूँगी स्वाद अनुसार। नमक डालने के बाद मैं इसे दोबारा से मिला लूँगी। अभी मैंने गैस का फ्लेम लो ही रखा है, लो टू मीडियम ही रखें आप गैस का फ्लेम। अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डालूंगी। याद रहे कि पानी हमें इसमें ज़्यादा नहीं डालना है, क्योंकि चना दाल पहले ही फूल चुका है और हमें इसकी दाल नहीं बनानी है, हमें इसका मसाला तैयार करना है। तो बिल्कुल थोड़ा सा पानी डालें, जिससे चना दाल जो है वो दाल की तरह गले नहीं। तो ये देखिए, मैंने गैस का फ्लेम हाई कर दिया है और यहाँ पर कुकर का ढक्कन बंद कर दिया है। अब मैं इसे 4 से 5 सीटी लगने के लिए रख दूँगी हाई फ्लेम पे। तो ये देखिए, हमारी यहाँ सीटी लग चुकी है। अब मैं इस तरीके से इसे खोल लूँगी। तो ये देखिए, यहाँ पे दाल अच्छे से गल गई है। इस तरीके से आप प्रेस करके देख लें। देखिए, दाल अच्छे से गल चुकी है। अब मैं इसे ग्राइंड कर लूँगी मिक्सर जार में डाल के। इसको हमें ब्लेंड करना है। तो ये देखिए, मैंने जार में डाल लिया है। अब मैं इसे ब्लेंड कर लूँगी, क्योंकि हमें इसका मसाला तैयार करना है। तो ये देखिए, यहाँ ये ब्लेंड हो गया है। कुछ दालें रह गई हैं पीसने को, तो हम इसे चम्मच के थ्रू हम इस तरीके से इसको दोबारा से मिला लेंगे, जिससे बाकी की जो दालें हैं वो भी अच्छे से पिस जाएं। तो ये देखिए, मैं इसे दोबारा से कवर करके ब्लेंड कर लूँगी। तो ये देखिए, चना दाल हमारा अच्छे से पिस चुका है। अब मैं इसे एक बॉल में निकाल लूँगी। बॉल में निकालने के बाद यहाँ पे मैंने 1/4 चम्मच गरम मसाला डाला है और धनिया पत्ते डाले हैं। यहाँ पे मैंने धनिया पत्ता को यहाँ अच्छे से बारीक बारीक काट लिया है। तो ये देखिए, अब मैं इसे इस तरीके से मिला दूंगी। मिलाने के बाद हम चलते हैं इसकी स्टफिंग की तरफ। तो यहाँ पे देखिए, मैं इसे दोबारा से इस तरीके से गूंद लूँगी और तेल को अच्छे से मिक्स कर लूँगी आटे में।
तो चलिए यहाँ पे अब मैं इसकी स्टफिंग करती हूँ और पूड़ियाँ बेलती हूँ। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा आटा लिया है। अब मैं इसकी स्टफिंग करूँगी तो इस तरीके से थोड़ा सा मैंने आटा लगाया है इसमें, और इस तरीके से उंगली की सहायता से आप इस तरीके से गोल गोल कर लेंगे। अब मैं इसमें इसकी दाल की स्टफिंग करूँगी। ये देखिए, आपने दाल की जब स्टफिंग करेंगे तो इसको हल्का इस तरीके से थोड़ा थोड़ा प्रेस करना है, ज़ोर से प्रेस नहीं करना है, और इस तरीके से हल्के हाथे से घुमाना है गोल गोल से। ये देखिए, इस तरीके से घुमा करके ऊपर से इसका मुंह बंद कर देना है और इस तरीके से प्रेस कर देना है, जिससे जब हम बेलें तो दालें जो है वो बाहर ना निकलें। अब इसमें मैं थोड़ा सा तेल लगा के इसे अच्छे से प्रेस कर दूंगी। अब इसको बिल्कुल हल्के हाथे बेलना है, जोर लगा के हमें नहीं बेलना है, नहीं तो दालें जो हैं वो अगर जोर लगा के बेलेंगे तो दालें जो हैं वो बाहर निकल जाएंगी पूड़ियाँ से, और पूड़ियाँ बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनेगी। तो ये देखिए, मैं इसे बिल्कुल हल्के हाथे इस तरीके से बेल रही हूँ। बेलने के बाद मैं इसे एक प्लेट में निकाल लूँगी। इसी तरीके से मैं अब बाकी की पूड़ियाँ बेल लेती हूँ। ये देखिए, इस तरीके से आपको आटा लगाना है, इस तरीके से राउंड राउंड करना है। जब इसमें आप आटा लगाएंगे तो आटा बिल्कुल चिकना सा हो जाएगा, तो अच्छे से गोल गोल हो जाएगा। अब देखिए, इसकी स्टफिंग करूँगी मैं दाल से। अब इस तरीके से आपको बिल्कुल हल्के हाथे राउंड राउंड सा घुमाना है और इसका मुंह बंद कर देना है, जिससे दालें जो हैं वो बाहर ना निकलें, और इसको प्रेस कर दें बिल्कुल हल्के हाथे। अब इसमें तेल लगा के इसको अच्छे से प्रेस करके इसे बेलना है। ये देखिए, इस तरीके से बेलना है, जोर नहीं लगाना है हमें बेलने में। अब देखिए, मैंने यहाँ पे बाकी की पूड़ियाँ बेल ली है और यहाँ पे मैंने गैस ऑन करके कढ़ाई गरम कर लिया है। अब मैं इसमें रिफ़ाइन ऑयल डालूँगी तलने के लिए। तो ये देखिए, हमारे यहाँ पे तेल गरम हुआ है कि नहीं, तो हम इसे इस तरीके से चेक करेंगे। मैंने छोटा सा आटे का टुकड़ा लिया है, तो देखिए ये फूल के ऊपर आ रहा है, तो इसका मतलब हमारा तेल गरम हो चुका है। अब मैं इसमें जो मैंने पूड़ियाँ बेल के निकाली थी वो इसमें डाल दूँगी तलने के लिए। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने पूड़ी डाल दी है तेल में। और जब पूड़ी तेल में आप डालें तो इस तरीके से कुकिंग स्पून के थ्रू इस तरीके से आप इसे प्रेस करें हल्का हल्का, तो इससे पूड़ियाँ जो है वो फूल जाती हैं। तो ये देखिए, इस तरीके से हल्के हल्के पूड़ियाँ कितनी प्रेस किया है तो पूड़ियाँ कितनी अच्छे से फूल गई है। और पूड़ी बहुत ही खास्ती बनती है, कचौड़ी वाला टेस्ट आता है इस पूड़ी में। ये देखिए, जब तक वो पूड़ी तल रही है तब तक मैंने दूसरी पूड़ी डाल दी है तलने के लिए। अब पूड़ियाँ आप जब भी कढ़ाई में डालें तो साइड से डालें, बीच से नहीं डालें, नहीं तो तेल जो है वो ऊपर की तरफ छिटक जाता है। तो पूड़ी जब भी आप कढ़ाई में डालें तो बिल्कुल साइड से डालें। तो ये देखिए, पूड़ी तल गई है हमारी। अब मैं इसे एक प्लेट में निकाल लूँगी। ये देखिए, आप ये भी पूड़ी अच्छे से फूल रही है। इस तरीके से आप प्रेस करते रहें धीरे धीरे, तो देखिए पूड़ियाँ बिल्कुल ही फूलती हैं तेल में। अब इस तरीके से मैं दूसरी पूड़ी एक और डाल दूँगी इसमें तलने के लिए। पूड़ियों को तलने के बाद मैं इसे सर्विंग प्लेट में निकाल लूँगी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो के नीचे लाइक बटन को ज़रूर प्रेस करें और अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ ज़रूर शेयर करें।